काम करने के बाद तो आदमी हाँफने लगता है, परंतु बिना काम करे बैठे बैठे अगर आदमी हाँफने लगे तो बहुत ढेर सारी दिक्कतें आने लगती हैं, बहुत ढेर सारी परेशानियाँ आने लगती हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर NC पांडे, नवीचंद्र पांडे, होम्योपैथिक पद्धति से समस्याओं का समाधान बताने के लिए प्रस्तुत रहा हूँ। आज का टॉपिक है वो हाँफना। हाँफने में आपको मेडिसिन होम्योपैथी दवाई बताने जा रहा हूँ। अगर आपको बार बार हाँफने लगो, जैसे डॉग जो होता है, कुत्ता होता है, जल्दी जल्दी ऑक्सीजन की मात्रा शरीर में कम हो जाती है तो हाँफने लगता है। इस तरह से मेल या फीमेल जो हमारे मनुष्य हैं वो भी जल्दी जल्दी हाँफने लगते हैं। अगर हाँफना ज़्यादा आ रहा है तो उसके लिए आपको होम्योपैथी दवाई बताने जा रहा हूँ। तो हाँफना पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगा। और एक बात जरूर सब लोगों से बोलूँगा कि अगर हाँफने आ रहा है और तो साथ में आप सुपाच्य से भोजन करिए, खूब पानी का सेवन ज़्यादा मात्रा में करिए, तरल पदार्थ चीज़ ज़्यादा लीजिए, ऐसा खाना खाइए जो आराम से पच जाए, और कोई भी एंजाइटी टेंशन बिल्कुल भी ना लें। हाँफने के लिए दवाई बताने जा रहा हूँ। हाँफने वाली दवाई का नाम है REPL की 175 ड्रॉप करके आती है। इसके बहुत बढ़िया रिजल्ट है हाँफने में। इसमें कौन कौन सी मेडिसिन मिक्स है वो बताने जा रहा हूँ आपको। हाँफने मतलब सांस फूलना, लंग्स की इसमें प्रॉब्लम होने लगती है, इसमें लंग्स की ही मेडिसिन मिक्स है। कौन कौन सी मेडिसिन मिक्स है बताने जा रहा हूँ आपको। हाँफने में सबसे पहली मेडिसिन मिक्स है इसमें सरेगा मदनिचर, जो सांस में अगर लंग्स में हमारे कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसको पूर्ण रूप से समाप्त करती है। और कैलकेरिया कार्ब लोअर पावर में है, 6 पावर में, जो थुलथलापन बदन में होता है या अंदर से कहीं पर चर्बी ज़्यादा हो रही है तो उसको समाप्त करती है। एपिस मेल है, कहीं पर अंदर डंक से काटा हुआ हो या अंदर स्वेलिंग हो रही है तो उसको समाप्त करती है। एस्पुडोस्पर्मा है इसमें, जो शरीर में ऑक्सीजन की कमी हमारी हो जाती है, एस्पुडोस्पर्मा क्यू, उसको समाप्त करती है। और साथ में एरेलिया रेसिमोसा इसमें है, जो ठंड से होने वाली परेशानियों को पूर्ण रूप से समाप्त करती है। और साथ में इसमें है स्पॉन्जिया की मदद में, जो रात में अगर आपको दिक्कत ज़्यादा हो रही है, रात में सांस सही ढंग से नहीं चल पा रही है तो स्पॉन्जिया उसमें काम करती है। हाँफने में REPL की 175 का बहुत अच्छा रिजल्ट है, बहुत बढ़िया रिजल्ट है। 20 बूंद सवेरे, 20 बूंद दिन में, 20 बूंद शाम को लेंगे तो पूर्ण रूप से ठीक हो जाएंगे। नए वीडियो के साथ में कल भी मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।